सो हाई एवरीवन, टुडे आई मेड दिस वायरल दही ब्रेड और इसके साथ चने वाले सैलेड बनाई। तो मैं सोची ना कि बस ये 10 से 15 मिनट में बन जाएगी, बट ऐसा नहीं हुआ। वो आपको वीडियो देखकर पता चल जाएगा। सबसे पहले मैंने बाउल में दही, हल्दी, गरम मसाला, जिंजर गार्लिक मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर मिक्स करने के बाद एक पैन में राई और कड़ी लीव्स डाली। फिर ब्रेड को दही में डिप करके पैन में दोनों साइड से उलट पुलट करके पका। फिर अपने सैलेड के लिए बेसिक सी वेजिटेबल्स चॉप करके उसके साथ हुआ ये कि मेरी ये सॉस पैन जल गई और आज तो मुझे बहुत सारे सुनने को मिलेगा। 5 से 10 मिनट वाली रेसिपी अब ये मेरी 1 घंटे वाली रेसिपी बन गई। साल्ट और नींबू डालकर अच्छे से मिक्स कर ली। दोनों की टेस्ट काफ़ी अच्छी थी, लेकिन फीडबैक मेरी मम्मी देगी। तब तक के लिए खाओ पियो और खुश रहो।